तो गाइज़ हम इसको अनबॉक्स करने जा रहे हैं। ये है अमेज़ोन से जो मैंने पैक मंगाया था। ठीक है, तो मैंने इसको हल्का सा खोला था ताकि मैं फटाफट इसको निकाल सकूं। तो ये निकला। ठीक है, तो ये उल्टा है। इसको हम यहाँ सीधा करके रखेंगे। इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर सिर्फ बिल होएगा और कुछ नहीं। पैकेजिंग मतलब अच्छी है, बस ये निकल तो जाए। ओके, तो ये ऐसे मतलब स्लाइड होके बाहर निकलेगा। ये बाहर आ गया। ये साइड में मतलब ये के कवर है, अच्छी प्रोटेक्शन है। तो इसको यहाँ रखें, तो यहीं पे सामने रख देते हैं, आपको दिखे। माउनो मतलब ब्रांडिंग है इसकी, ये रही माउनो। माउनो माइक है ये। तो अगर किसी ने ख़रीदना हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो इसको यहाँ से खोलते हैं, ऐसे सीधा कर दें। तो ओके, तो ये देख सकते हैं आप कि कैसा लग रहा है। ठीक है ना। अगर फर्स्ट इम्प्रेशन तो बहुत अच्छा है। ये हैप्पी वारंटी मतलब वो है इसका कार्ड वूड। ये कौन पढ़ता है, ये तो मैं नहीं पढ़ता भाई। इनको रखो साइड, और इसको हम हटाएंगे। तो ये हमारा माइक, तो माइक ही पड़ा है, तो इसको अभी यहीं पे रखते हैं इसके ऊपर। इसको निकाल के साइड में रख देते हैं। तो इसके तो इसके नीचे ये इसका है, इसको हम निकालेंगे। तो ये साइड करा, तो ये देखो फिल्टर मिलता है कुशन सा, जो उसके ऊपर लग जाता है, माइक के ऊपर लगेगा पॉप्स बचाने के लिए। आप अगर लाइव स्ट्रीमर हो तो इसको यूज़ कर सकते हो। अगर आपने वॉइस ओवर करना है तो इसको मतलब फिर पॉप फिल्टर का इस्तेमाल करो, अगर है आपके पास तो। ठीक है, तो ये केबल मिली है, ये रही हमारी केबल। तो फिर ये है माउंट, ये है हमारा माउंट जिस पे माइक लगेगा। ठीक है, और इसके साथ ये स्टैंड मिला। ये खोला हमने, स्टैंड मतलब बहुत मतलब वो है, क्वालिटी अच्छी है इसकी। अब ये डब्बा खाली है, इसको हम रखे साइड। क्वालिटी बहुत मतलब अच्छी है स्टैंड की, जो ग्रिप है वगैरह वगैरह सारी चीज़ें, मेटल पूरा मेटल है, अच्छा क्वालिटी का है। और अब चलते हैं हम अपने माइक की तरफ। ये आया हमारा माइक इटसेल्फ। तो ये है माउनो माइक। तो इसके नीचे ये रहा यूएसबी दूसरी जो लगेगी। ठीक है, और सामने इसकी ब्रांडिंग है, और बाकी कहीं पे भी कुछ नहीं है इसके लिखा हुआ और दिया हुआ। बाकी मुझे ऐसे अच्छा लगता है कि बिल्कुल क्लीन हो। अगर किसी ने लाइव स्ट्रीम करते हैं उनको लिए चाहिए होती है यहाँ पे नोब वॉल्यूम की, ताकि वो अपना वो कर सके कि मतलब कोई चीज़ें होती हैं कि नहीं उन्होंने सुनानी होती, तो वो यहाँ से उसको कट कर सकते हैं। तो लो इसको फिर हम लगाते हैं स्टैंड पे, और आपको दिखाते हैं स्टैंड पे लगने के बाद कैसा लगता है। मैंने इसको स्टैंड पे लगा दिया है। ठीक है, और ये कैसा लग रहा है ये आप खुद डिसाइड करें। बाकी हम आपको अब इसका वॉइस ओवर दिखाएंगे, और देखते हैं कि ये कैसा परफॉर्म करेगा विदाउट एनी उसके मतलब कोई भी फ़िल्टर नहीं, कोई भी इक्वलाइज़र नहीं, कोई कुछ नहीं लगाना। इसको हम टेस्ट करेंगे। बस शुरू करते हैं। तो गाइस, अब जो अभी आप आवाज़ सुन रहे हो वो इस हेडफोन के माइक की है। यहाँ से देख सकते हो आप, ये हेडफोन का माइक अभी इस समय चल रहा है। तो हम इसको अब हेडफोन से डायरेक्ट इस माइक के ऊपर करेंगे। ठीक है, और देखते हैं कि इसकी आवाज़ कैसी आएगी। तो गाइस, अब आवाज़ चेंज कर दी मैंने। आप देख सकते हो कि आवाज़ में क्या फ़र्क आ रहा है, क्योंकि ये मेरे बिल्कुल क्लोज़ है, तो वार्म सी फील आ रही होगी आवाज़ के अंदर। और अगर मैं इसको अभी थोड़ा सा दूर कर दूँ तो आप आवाज़ में फ़र्क देखना, क्योंकि धीरे धीरे मैं इसको अपने मुंह से दूर लेके जा रहा हूँ और आवाज़ में क्या फ़र्क आ रहा है आप देख सकते हो कि ये थोड़ा थोड़ा, अगर मैं इसको बिल्कुल दूर ले जाता हूँ तो आवाज़ में क्या फ़र्क आ रहा है, और अगर मैं इसको अपने पास लेके आता जाऊँगा तो आवाज़ में क्या फ़र्क आ जाएगा। तो अगर आप
लाइव स्ट्रीम करते हो या कुछ भी करते हो, वॉइस ओवर करते हो, तो इतना इसको पास में रख के ही आप करना, क्योंकि वार्म फील आएगी और अच्छी सी आवाज़ भी आएगी। अगर मैं इसको डेस्क पे रख दूँ तो आवाज़ थोड़ी सी अजीब हो जाती है और दूर मतलब एको मतलब दूर से आती है, वो मज़ा नहीं आता उस आवाज़ में सुनने का भी, ठीक है ना। तो अभी मैंने इसको बिना पॉप फिल्टर के मैं मतलब इसके दिखाया है क्वेश्चन से के, इस क्वेश्चन के बगैर दिखाया। अब क्वेश्चन चढ़ा के आपको दिखाता हूँ कि कैसी आवाज़ आती है इसकी। तो गैस अब आवाज़ में क्या फ़र्क आया वो आपको हेडफोन लगा के ही पता लगेगा। बाकी आप खुद जज करो आपने किस चीज़ के लिए इसको लेना है, किस पर्पस के लिए लेना है, वो आपने खुद डिसाइड करना है। आपने अगर कुछ भी पूछना हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो, नीचे कमेंट करोगे अगर। तो अगर मैं इससे दूर से बैठ के बात कर रहा हूँ तो यहाँ से आपको आवाज़ ऐसी आएगी। तो इसकी अगर मैं लेवल दिखा दूँ तो इसका लेवल 100% है, आप देख सकते हो। अगर मैं इसको डाउन कर दूँ तो आवाज़ में बिल्कुल फ़र्क आ जाता है और मतलब 100% पे थोड़ी सी आवाज़ सही भी आ रही है, ठीक है ना। अगर मैं इसको डाउन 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 लेके तो 10% पे ही ऐसी आवाज़ देगा, ठीक है ना। अगर मैं इसको बढ़ा दूँ तो यहाँ पे 30% पे ऐसी आवाज़ देगा, 50% पे ऐसी आवाज़ देगा, 60% पे ऐसी आवाज़ देगा, 70 मतलब 70 मान के चलो इसको, 80% पे ऐसी आवाज़ देगा। अगर 100 कर देता तो आपको दिख ही रहा है कि बेस ज़्यादा हो गया और बहुत सही आवाज़ आ रही है, ठीक है ना। तो आप खुद डिसाइड करो आपने किस पर्पस से इसको लेना। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक मार देना, सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को और शेयर कर देना जो भी माइक वगैरह ये वाला लेना चाहते हैं। और बस, थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस। मिलते हैं आप सबको थोड़ी देर बाद जब मैं कोई नया प्रोडक्ट लेके आऊँगा। ओके गाइस, बाय, सी यू। और लाइक मार देना इस वीडियो को, शेयर कर देना और सब्सक्राइब करके घंटा दबा देना। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग।